Me, let's go. Guys, I am going to बंगरू। बंगरू क्यों जा रहे हैं? इस गाड़ी को ठीक करवाने के लिए। क्या प्रॉब्लम है? शॉकर प्रॉब्लम है, शॉकर लीक हो रहा है गाइस, इसलिए बंगरू जा रहे हैं। तो अभी भी मैंने माइक नहीं जोड़ा है, जबकि मेरे पास सारे कुछ इक्विपमेंट हैं, क्योंकि हेलमेट का उतना यूज़ नहीं आ रहे थे, तो मैंने माइक को हेलमेट में इंसर्ट ही नहीं किया। बट आज मैं कर लूँगा, बट अगेन कोई काम नहीं है तो मैं नहीं करूँगा। बट हाँ, ये है कि अगर नेक्स्ट मोटर राइडिंग जो भी आपको मिलेगी उसमें डेफिनेटली मैं ऐड कर दूँगा, ताकि आवाज़ जो है वो क्लियर आती रहे, वरना फिर मोटरसाइकिल की ज़्यादा वॉइस आती है। ये मैंने कैप्चर किया हुआ है। अब आई थिंक हमें स्टॉप ही करना पड़ेगा। चलें, आई डोंट नो व्हाट दे डू, तो इंतज़ार ही करना बेटर है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ट्रैफिक है। ओके, तो चलो। क्योंकि अब वो हमारे लिए रुका हुआ है, इधर से भले ही लॉक है बट उधर से तो ओपन है, हम लोग जा सकते हैं। और हाँ, टंकी भी फिलअप करानी है। देखो आप लोग, ई पर आ गया है, बट अभी भी ये मेन में चल रहा है, इसलिए मैं अभी उतना वरी नहीं कर रहा। तो अभी भी नीचे इस साइड है, तो इसका कोई दिक्कत नहीं है। अगर वो मेन में ना होता तो दिक्कत होता। और हाँ, मैं भूल गया कि ये वाइड एंगल है या शॉर्ट है। तो अगर शॉर्ट होगा तो फिर थोड़ी बहुत इशू में भी आप लोग को आ सकती है, बाकी ऐसा कोई दिक्कत तो नहीं है। हाँ, गाड़ी चर्क दे रही है आई पे। इंजन ऑयल भी इसका चेक करा लेंगे, क्योंकि लोकल शॉप पे कराया था तो उन्होंने कहा था कि 300 किलोमीटर पे आप सर्विस करा लीजिए। बट इसका इंजन ऑयल इतनी जल्दी ख़राब हो जाएगा इन 1500 किलोमीटर से, थोड़ा डाउटफुल लग रहा है। तो इसलिए हम सर्विस सेंटर में भी एक बार चेक करा लेंगे कि इंजन ऑयल का क्या सीन है, वरना टॉपअप करा लेंगे, टॉपअप कराने होंगे तो। बाकी अगेन वेट, या खुल गया, चलो। एक दिन में जाना है तो सारे पार्क देखना है, व्हाट वाज दैट। तो आई नो कि मुझे हेल्प करनी चाहिए, बट मैं ज़्यादा दूर जा नहीं रहा, और फिर भी अगर हेल्प करो और कहीं अपने को प्रॉब्लम हो गई तो वो ज़्यादा ख़राब लगता है ना, इसलिए नहीं भी करनी चाहिए। हुज नोज़ किसके दिमाग में क्या ही चल रहा। और फिर इतनी रफ्तार में अगर मैं रोकता तो फिर कहाँ गाड़ी रुकती। ओके, तो ये हाईवे है, हाईवे चढ़ के नहीं जाना, वैसे जा तो सकते हैं बट नहीं जाना। तेल ख़त्म। हाँ, तो अभी इसको मुझे रिज़र्व एक होता है, उस रिज़र्व को निकालना है, तो निकाल लेते हैं। कुछ इस साइड से ऐसे घुमा देते हैं, ठीक है। अब ये फिल हो गया, मतलब 1 लीटर इसमें फ्यूल अप रहते हैं, वो रिज़र्व में रहते हैं, तो वो रिज़र्व ऑन हो गया। नहीं, अभी ये 50 किलोमीटर चलेगी, तो आज पेट्रोल भरा लेंगे। वैसे ज़्यादा पेट्रोल इसलिए नहीं भराता क्योंकि थोड़ी बाइक हल्की रहे, और पास में ही है, वॉकिंग डिस्टेंस कह सकते हो आप, या राइडिंग डिस्टेंस, तो फिर फ्यूल अप का कोई दिक्कत नहीं है। और बंगरू में हमेशा आता रहता हूँ, हर थर्ड डे पे मैं आता रहता हूँ, तो फिर मुझे उतना कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्यूल अप से। जैसे आज मैं करा लूँगा अप्रॉक्स 200 का, तो मेरा वो आराम से चल जाएगा बहुत दिन, क्योंकि उतनी राइडिंग भी नहीं है। फिर मतलब यूनिवर्सिटी जाना है तो वहाँ पे जाने के लिए रूम से 800 मीटर है, तो 800 मीटर के लिए कितना लगेगा तेल? ज़्यादा तो लगने वाले नहीं है। 800 मीटर एंड 1 मीटर आना हो, यानी कि 1.5 किलोमीटर। 1.5 किलोमीटर के कितने लगे? 3 रुपये, यानी समथिंग 4 या 5 रुपीज़ हम मान लो, क्योंकि स्टार्ट ऑफ में भी जाते होंगे उसके, तो ज़्यादा कुछ है नहीं, तो फिलहाल सही है। 200 ठीक है, परफेक्ट है। और राइडिंग जब करना चाहिए तभी करा लेना चाहिए। ओके, तो इधर ही कहीं था, देखते हैं।
तो मारुति का आ गया, या यही पे हीरो है। ओके तो स्लिप होता है। चलो ये आ गया हीरो एजेंसी। अब देखते हैं सर्विस का क्या सीन है। तो सर्विस कराते हैं। सर्विस नहीं करानी, मैं आप लोग को दिखाता हूँ। ये सॉकर लीक हो रहा, तो इसे बनवाना है। ये देखो आप लोग, ये मेन प्रॉब्लम है। तो कटे आते हैं, पहले कार्ड बनवाते हैं। सो गाइस यहाँ पे मिस्त्री नहीं है आज और छुट्टी पे है, तो मुझे कॉल करके आनी चाहिए थी। मेरे पास नंबर नहीं था, तो आज नंबर ले लिया। अब कल कॉल करके आना है, कल फिर। तो गाइस इसका तो काम नहीं हो पाया, इसके लिए कल फिर आने होंगे। तो मैं जा रहा फिर चिकन लेने, चिकन या मटन वो वहाँ पे चल के डिसाइड करेंगे। और फिर रूम, और अब हो सकता है तो कल मैं ना ही आऊँ, क्योंकि फिर मैं आऊँगा ऐसे चिकन लेने के लिए, उसी से मैं इसको आराम करा लूँगा। तो लेट्स गो। और आप लोग आज बंगरू मार्केट भी देख लो। और फिर मैंने वाइडर एंगल नहीं फिक्स किया और मैं रॉन्ग वे चला रहा, वो भी फास्ट, ये गलत है। बट क्या ही कर सकते हैं, पर उधर से मुझे जाना होगा, पता नहीं डिवाइडर कहाँ पे है। डिवाइडर पास में है ही नहीं, तो इसलिए मजबूरी है। वैसे हम यहाँ से भी जा सकते हैं, और हम तो बाइक वाले हैं, हमें कौन सा दिक्कत हो रहा है। मैं समटाइम भूल जाता हूँ मैं बाइक वाला हूँ। ओके लेट्स गो। तो ये रहा अपना बगरू मार्केट, और कुछ ऐसे हैं बगरू के मार्केट के, वो तो हर जगह मिलेंगे वैसे ही। तो हमें चिकन लेना है और दूसरा एग लेना है, दो काम करना है। तो पहले चलते हैं चिकन शॉप, चिकन लेते हैं, फिर मटन एग शॉप। कुछ ऐसे हैं शॉप्स। यहाँ से लेते हैं एग, अभी आएंगे तो लेंगे। अब मम्मी को फ़ोन करके एक बार फोन कर लें।
आ गए हम लोग चिकन शॉप। पता नहीं भैया कहाँ पर है। सो कॉल करते हैं। लिया मैंने ऑन दैट शॉप। अब जा रहे हैं अंडे में। एक प्लेट अंडा दे दीजिए। 190 की। सो एक प्लेट अंडे ले रहे हैं और फिर चलते हैं यहाँ से। इसको निकाल देते हैं इधर। ये प्लास्टिक हटा दिया और ये 190 पे हो गए 200 चिकन के। वो कैची को उंदरे मैंने टिका दी तो उंदरे लेके भाग जाते थे। ये हमारा एक प्लेट। ओके चलो बाइक उठाने में आई थिंक दिक्कत होगा तो इसको ऐसे कर लेते हैं। ओके तो अब मुझे क्या लेना है एक, ओहो मैंने भूल गया गाइस, मुझे एक क्रीम भी लेना था और ये अंडे लेने से पहले ले लेना चाहिए था। उससे प्रॉफिट होता है कि अब अंडे की डग्गी जो है मेरी वो खुली रहेगी, तो थोड़ा रिस्की रहता है पर ठीक है क्या कर सकते हैं अब। तो फाइनली वन क्रीम ले लेते हैं। अब समर क्रीम ले लेते हैं। विंटर क्रीम जो मैंने लिया था उसका कोई यूज़ ही नहीं हो पाया, थोड़ा मोड़ा यूज़ किया, वापस नहीं होता, ना ही करना भी नहीं है क्योंकि मैंने थोड़ा यूज़ किया हुआ है बट वो बहुत जल्दी वो ख़त्म हो गया विंटर। तो पार्क कहाँ करें, फ्रंट में करते हैं। यहाँ पर तो इसको देखते हैं ये बंद हो पाएगा। बस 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 अब ठीक रहेगा। फटक से लेके चटक से निकलते हैं। सो लग रहा है जैसे दिन ही ख़राब हो। यहाँ पर ना ही विको टर्मरिक है और ना ही ये सेट वेट है, तो लेट्स गो। अब इसे निकाल देते हैं क्योंकि इसको मैंने एडजस्ट दबा कर किया था। अगर ये फ्लो ओपन रहेगा तो ये टूटेगा नहीं, वरना टूट जाएंगे अंडे। और अभी इतनी जल्दी आज तो अंडे बनने वाले नहीं हैं, ना ही कल बनने वाले हैं। आप कहोगे क्यों? क्योंकि मेरा चिकन ही 2 दिन चलेगा, ठीक है, क्योंकि वो 1 kg चिकन है। तो आराम से चलना है। और यहाँ पे नहीं मिला तो एक शॉप है वहाँ पे जो छोटे वाले विको टर्मरिक रखे थे क्रीम, तो वहीं से भी परचेस करते हैं कहमी कलान में ही, क्योंकि बड़े पाउच तो है नहीं और नीड है, वरना मैं काला हो रहा हूँ। चलो मैं दे रहा, नहीं रुक जा रहा, क्योंकि हमें भी वैसे भी इधर ही जाना है।
तो हम आ गए जिबली शॉप, बट जलेबी तो आज बना ही नहीं है, बना है बट गर्म नहीं है, तो जलेबी नहीं खाते हैं। कोई भी डिश छेना पैक करा लेते हैं 250 ग्राम्स। अब इसको यहीं रहने देते हैं, सामने ही है ना। भैया छेना दे दीजिए 250 ग्राम। तो ये रहा कुछ ऐसा सॉफ्ट, ठीक है 250 ग्राम छेना। छेना छेना छीना रसगुल्ला 250 ग्राम। हाँ 250 ग्राम एक रसगुल्ला दे पहला। छोटा वाला, छोटा वाला 100 ग्राम दो जगह छोटे वाले। कितनी देनी? ये नोट चेंज करो भैया आपका। तो ले लिया, और वो तो भी अच्छे हैं ही नहीं, ठंडे हो गए होंगे इसलिए मैंने वो नहीं लिया। तो अब इसको रखते हैं, इसी में एडजस्ट करते हैं। दैट्स इट, हो गया एडजस्ट। ओके ये भी एडजस्ट हो गया। ओके तो फ़ोन अब अंदर रखते हैं और टंकी पे चलते हैं। तो अभी भी आपने ये सारे मार्केट्स देख ही रखे हैं, उधर से मैं आते समय दिखाया था ही। कोई नहीं है, मिरर इसी के काम क्या आता है, आप लोग देख सकते हो इस मिरर में। वैसे मैं जा तो सकता हूँ, हम जा सकते हैं यहाँ से। ये भाई साहब अलग ही दौड़ में जी रहे अपने। तो ये पेट्रोल पंप कोई काम का नहीं रहा, मतलब ये नहीं चलता। तो आगे वाले पेट्रोल पंप से फिलअप होते हैं, हम वहाँ पे जा रहे हैं। 200 का फिलअप करा लेंगे, बिकॉज़ ये अब चली गई है रिजर्व में, और रिजर्व में 1 लीटर ही होते हैं ना। 2 लीटर और हो जाएंगे तो 100 किलोमीटर का हो जाएगा, और 100 किलोमीटर तो चलना भी नहीं है, तभी मैं करूँ आ जाऊँगा फिर से। मतलब कल अब नहीं आने वाले, परसों या द डे आफ्टर टुमारो, यानी 3rd डे। ओके हवा आई थिंक ठीक हो गया है, तो हवा भी चेक करा लेते हैं। इधर से भर रहा, तेल भराते हैं। रेट 108 रुपीज़ है, तो 8 दूनी 16, 220 का करा लेते हैं। 220। इस पे कर देना। इस पे कर देना। इसको पुट इट बैक, क्योंकि ये वाला की इसमें काम नहीं करता और ये वाला की इसमें काम नहीं करता। थैंक यू।
हवा हवा चेक होता कहाँ पे करवाई किसी पीछे ही बात करनी पड़ेगी हवा के लिए। भैया हवा चेक होता है? वो बैठे हैं जो कर देंगे क्या खुद से करना है? हवा हाँ क्या तो सही तो चेक तो करिए आप चेक तो करिए। कितना टाइम? 20 मिनट लगेगी, टंकी भरेगी। ये बंद होगी ना जब चालू हो जाएगी। फिर आते हैं परसों। अलग ही तोड़ है इन लोगों का। बट हाँ यहाँ पर एक चीज़ फ्री है जो है हवा। अब हवा बाइक में फ्री इंस्टॉल करवा सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। और मेरा मीटर यहाँ तक आ गया। अभी भी ई पे ही है, ई से ऊपर होना चाहिए बट नो नीड। चलो जल्दी से फटाक से रूम पे चलते हैं, खाना बनाते हैं, फिर टाइम मिला तो यूनिवर्सिटी। सूती ओके हम लोग आ गए डेहमी कलान। बढ़ जाते हैं हम यहाँ पे। दिस इज द मणिपाल यूनिवर्सिटी, ग्राम पंचायत डेहमी कलान। सॉरी ग्राम पंचायत आई थिंक डेहमी कलान है, बगरू होना चाहिए मुझे। हाँ कभी पता नहीं, मैंने देखा ही नहीं। ओके और यहाँ पे भी फिर से बिल्डिंग्स बन रही हैं, तो कंस्ट्रक्शन चालू है। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में।